Hello my dear students, welcome back to my class Parts of Wisdom. So from this session today onwards, I am going to start a new chapter of grammar, that is reported speech. Reported speech, also known as narration. So reported speech. What is reported speech? Reported speech is a process of formation of a sentence that we tell to someone, that is the second person. So exactly reported speech kya hota hai? Actually the words of the speaker can be formed in two ways, direct and indirect. See what happens. Suppose here is one example. Here is a conversation between a teacher and the monitor of a class. So the teacher is actually saying to the monitor, I will be on a leave tomorrow, so collect the notebooks from all the students today only for correction. Now what happens? Suppose there is a third person who was also listening the conversation that was going on between the teacher and the monitor, and one more student who was observing that the teacher was saying something to the monitor. Now this fourth person goes to that third person who was listening the conversation that was going on between the teacher and the monitor, and he asks from her. होता है ना स्टूडेंट्स को, जब कोई टीचर किसी एक स्टूडेंट को बुलाकर टीचर कुछ बोलता है तो बाकी स्टूडेंट्स के अंदर एक क्यूरियोसिटी होती है कि आखिर टीचर जो है मॉनिटर को क्या कह रहे हैं, ठीक है, या कोई भी स्टूडेंट को क्या कह रहे हैं. सो नाउ दिस पर्सन, फोर्थ पर्सन गोज टू द थर्ड पर्सन एंड आस्क्ड हर व्हाट द टीचर वॉज सेइंग टू द मॉनिटर. सो एट This third person replies to that fourth person that the teacher told the monitor that she would be on a leave the next day and ordered her to collect all the notebooks from the students that day only. Okay, तो ये जो fourth person है, इसको ये third person बता रहा है कि monitor और teacher के बीच में क्या conversation हुआ था, कि वो जो है वो कल छुट्टी पर है, तो उन्होंने उनको उसको ऑर्डर दिया कि वो सारे स्टूडेंट्स की नोटबुक आज ही कलेक्ट कर ले. ठीक है, इन द सेम वे यही इनडायरेक्ट स्पीच इस तरह से भी बन सकता है कि सपोज ये जो फोर्थ पर्सन है ये डायरेक्टली मॉनिटर से ही पूछता है कि तुमको टीचर ने क्या बोला एग्जैक्टली. ओके, तो वो क्या बोलेगा, मॉनिटर जो है वो भी बोल सकता है द टीचर टोल्ड मी दैट शी वुड बी ऑन अ लीव द नेक्स्ट डे एंड ऑर्डर्ड मी टू कलेक्ट नोटबुक्स फ्रॉम द स्टूडेंट्स दैट डे ओनली. ओके, द टीचर सेड टू मी आई विल बी ऑन अ लीव. अब देखिए यहाँ पर सपोज करिए यही जो मॉनिटर है वो टीचर के वर्ड्स को सपोज एज टू एज जब रिपीट करता है, ठीक है, सपोज कि नहीं टीचर के वर्ड्स को एज टू एज रिपीट कर रहा है. द टीचर सेड टू मी आई विल बी ऑन अ लीव टुमारो, सो कलेक्ट द नोटबुक्स फ्रॉम ऑल द स्टूडेंट्स टुडे ओनली फॉर करेक्शन. ओके, तो हम कह सकते हैं, इन शॉर्ट वी कैन से दैट when the actual words of the speaker are spoken by someone is called direct speech, reported speech when the substance of the speaker is expressed by someone. Okay, or we can say in simple words when we repeat the words of the speaker in a narrative form. Okay, ya to bahut hi zyada short form mein bol diya ya thoda sa aur usko narrative form mein bol diya. ठीक है, हम उसको कह सकते हैं इन राउंड अबाउट अ मैनर, घुमा फिरा करके. ठीक है, सो इज कॉल्ड इनडायरेक्ट स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच. क्लियर?
Now, there are two parts of a direct speech, reporting verb and reported speech. Okay. Have attention on this sentence. Ankit said to Ankita, Ridhima reads very well. Okay. Ankit said to Ankita, Ridhima reads very well. Here we can notice that this sentence is divided in two parts. The sentence is divided in two parts, reporting verb and reported speech. Okay, one part is written outside of inverted commas and one part is written inside the inverted commas. Okay, so the verb that introduces the actual words of the speaker is called reporting verb or introducing verb. Means Ankit said to Ankita, he has said, this is a verb, okay, and that is introducing that what the speaker is actually saying. Okay, what the speaker is actually saying, this part of the sentence is introduced by this verb. Okay, so we can say the verb that introduces the actual words of the speaker is called reporting verb or introducing verb. Okay, we can simply recognize it that this part of the sentence doesn't come in inverted commas. It is not locked in inverted commas. The part that is kept outside of the inverted comma is called reporting verb. Is called reporting verb. Okay. Whatever information about the speaker's word is given is called reported speech. Now what happens, this part of the sentence, this verb, whatever information of the speaker is given or whatever words spoken by the speaker is kept inside inverted commas, and that part is called reported speech. Okay, you can simply recognize it by its inverted commas. This part of the sentence is locked inside the inverted commas. Okay, आप बहुत सिंपली इसको पहचान सकते हैं, जो पार्ट रिपोर्ट जो पार्ट इन्वर्टेड कॉमास के अंदर आया है वो रिपोर्टेड स्पीच कहलाता है और जो पार्ट इन्वर्टेड कॉमास के बाहर आया है उसको रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं और इंट्रोड्यूसिंग वर्ब भी कहते हैं उसको. Now this is very important part to understand. The position of the reporting verb and reported speech can be anywhere. Okay, यानी ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जो reporting verb है वो starting में ही हमेशा आए और reported speech end में ही आए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है. You can notice here, okay, the same sentence has been written in this way. Ridhima said Ankit to Ankita is a very nice girl. Okay, and here Ridhima is a very nice girl, Ankit said to Ankita. तो हम इस पार्ट को ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है? Means to say, we have replaced the places of reporting verb and reported speech. Now, how to recognize direct and indirect sentence? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के सेंटेंसेस को हम कैसे पहचानेंगे, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है? तो सबसे पहले डायरेक्ट, रितिका सेट अंशी इज़ माय बेस्ट फ्रेंड, अंतिमा सेट डू यू नो अनुज. सो हियर वी कैन नोटिस द रिपोर्टेड सेंटेंस इज लॉक्ड इन द इनवर्टेड कॉमास. यानी डायरेक्ट स्पीच का जो भी सेंटेंस होगा, ठीक है, उसमें क्या होता है कि रिपोर्टर यानी कि स्पीक कर जो होता है उसके वर्ड्स को क्या किया जाता है, इन्वर्टेड कॉमास में ही लिखा जाता है. ये पहचान होती है डायरेक्ट स्पीच की, ठीक है? यहाँ पर भी हम देख सकते हैं, ये हमारा पॉजिटिव सेंटेंस है, ये हमारा इंटरोगेटिव सेंटेंस है, ठीक है? लेकिन जो रिपोर्टेड स्पीच है वो हमने इन्वर्टेड कॉमास के अंदर ही रखी है. नेक्स्ट, आफ्टर रिपोर्टिंग वर्ब वी पुट अ कॉमा. ओके, आफ्टर रिपोर्टिंग वर्ब वी ऑलवेज यूज अ कॉमा, ठीक है? The first letter of reported speech that is locked
इनसाइड द इन्वर्टेड कॉमास इज रिटन इन कैपिटल लेटर्स। एक छोटा सा एरर है, छोटा नहीं है वैसे तो, ये बहुत ही बड़ा एरर है, ठीक है, जो अक्सर स्टूडेंट्स कर देते हैं। जैसे अंतिमा सेट, हम यहाँ पर देख रहे हैं कि इन्वर्टेड कॉमास में जो भी सेंटेंस स्टार्ट हुआ है, ठीक है, वो फर्स्ट कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट हुआ है, ठीक है ना। तो हमें ध्यान रखना है, कई बार क्या होता है कि इसमें सेंटेंस में स्टूडेंट्स क्या करते हैं, स्मॉल लेटर से ही सेंटेंस स्टार्ट कर देते हैं रिपोर्टेड स्पीच का, ठीक है, तो हमें वो नहीं करना है, ठीक है। इस तरह से स्टूडेंट्स लिखते हैं, ठीक है, हमें इस बात का हमें ध्यान रखना है कि इन्वर्टेड कॉमा में जो भी सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है वो एक फ्रेश सेंटेंस है, एक न्यू सेंटेंस है, और कोई भी न्यू सेंटेंस जो होता है वो हमेशा ही कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो हमें ध्यान रखना है यहाँ ये सेंटेंस हमें कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट करना है। देन हाउ टू रिकॉग्नाइज इनडायरेक्ट स्पीच, रितिका सेड दैट शी वॉज हर बेस्ट फ्रेंड, अंतिमा आस्क्ड इफ आई न्यू अनुज। नाउ सी दिस इज अगेन असर्टिव सेंटेंस एंड दिस इज इंटरोगेटिव सेंटेंस रिपोर्टेड स्पीच ऑफ डायरेक्ट स्पीच। द रिपोर्टेड सेंटेंस इज अनलॉक्ड फ्रॉम द इन्वर्टेड कॉमास। ओके, तो यहाँ पर हमने जैसे देखा था अभी डायरेक्ट स्पीच में ये जो पार्ट था ये इन्वर्टेड कॉमास में लॉक्ड था, तो यहाँ पर रिपोर्टेड स्पीच में इनडायरेक्ट स्पीच में, तो यहाँ पर इनडायरेक्ट स्पीच में ये जो पार्ट है हमारा ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हम देखते हैं अंतिमा आस्क्ड इफ़ आई न्यू अनुज, अभी सेंटेंस में ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हुआ, चेंज कैसे आया, ये हम आगे पढ़ेंगे, पहले जो बेसिक थिंग है उस पर ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर ये इंटरोगेटिव सेंटेंस था तो इसको भी हमने क्या किया, अंतिमा आस्क्ड इफ़ आई न्यू अनुज, यहाँ पर कोई इन्वर्टेड कॉमास नहीं है। कॉमास आर रिप्लेस्ड विद द कंजक्शन दैट इज दैट इफ वेदर अकॉर्डिंग टू द एक्सप्रेशन ऑफ द सेंटेंस। अब यहाँ पर दूसरा जो इम्पॉर्टेंट थिंग है वो क्या है कि रिपोर्टिंग वर्ब के बाद हमेशा ही हमें कंजक्शन का यूज़ करना है, ठीक है। इंटरोगेटिव में जैसे इफ़ या वेदर का यूज़ होता है, पॉजिटिव सेंटेंस में हमेशा क्या किसका यूज़ होता है, दैट का यूज़ होता है, ठीक है। तो ये जो एक्सप्रेशन है ये बदलता जाता है, ठीक है, सेंटेंस के अकॉर्डिंग, लेकिन इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करके और कॉमा को रिमूव करके हमेशा ही कंजक्शन का यूज होगा। किसी किसी सेंटेंस में आगे जाकर के प्रपोजिशन टू का यूज होता है, वो हम समझेंगे जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन हमें अभी जो बेसिकली जो चीज़ ध्यान रखनी है वो यह रखनी है कि इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करके, कॉमा एंड इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करके हमें कंजक्शन का यूज़ करना है। बट द बेसिक थिंग दैट यू नीड टू बी अवेयर अबाउट दैट आफ्टर रिमूविंग कॉमा एंड इन्वर्टेड कॉमास यू हैव टू यूज़ कंजक्शन, यू हैव टू रिप्लेस एक्चुअली दैट कॉमा एंड इन्वर्टेड कॉमास विथ कंजक्शंस। देन कॉमन रूल्स ऑफ चेंजिंग डायरेक्ट स्पीच इंटू इनडायरेक्ट स्पीच स्टार्टिंग। अब बेसिकली एक डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में बदलने के जो बेसिक नियम है वो क्या है, सबसे पहले इन्वर्टेड कॉमास आर रिमूव्ड, जैसे कि अभी हमने बताया कि डायरेक्ट में इन्वर्टेड कॉमास होते हैं जबकि इनडायरेक्ट में इन्वर्टेड कॉमास को हमें रिमूव कर देना है। कॉमास आर रिप्लेस्ड विद कंजक्शन दैट इज दैट इफ और वेदर, नेवर चेंज द टेंस ऑफ रिपोर्टिंग वर्ब। अब ध्यान दीजिए, जैसे कि आगे जाकर हम पढ़ेंगे कि रिपोर्टेड डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में सेंटेंस को चेंज करते समय रिपोर्टेड स्पीच का जो टेंस होता है वो बदल जाता है, ठीक है। लेकिन उसके पहले हमें क्या ध्यान देना है कि रिपोर्टेड स्पीच का टेंस तो बदलता है लेकिन किसी किसी कंडीशन में वो नहीं बदलता। वो कैसे नहीं बदलेगा हमें अभी पता चलेगा, लेकिन बेसिकली हमें क्या ध्यान देना है, नॉर्मली रिपोर्टेड स्पीच का टेंस तो बदलता है लेकिन रिपोर्टिंग वर्ब जो होता है उसका टेंस कभी भी बदलता नहीं है। फॉर एग्जाम्पल नमिता सेज टू निशा,
मिष्टी लाइक्स टू प्ले चेस. ओके, नमिता सेज टू निशा मिष्टी लाइक्स टू प्ले चेस. तो नमिता टेल्स निशा दैट मिष्टी लाइक्स टू प्ले चेस. दानिश सेड टू सलमान आई विजिटेड दिल्ली लास्ट मंडे. दानिश टोल्ड सलमान दैट ही हैड विजिटेड दिल्ली द प्रीवियस मंडे. ओके, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हालांकि सेज टू को टेंस में चेंज किया, सेट टू को टोल में चेंज किया. ठीक है, यहाँ पर जो टेंस था वो सेम ही था. ठीक है, क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट टेंस में होता है तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस को नहीं बदलते हैं. ठीक है, रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट टेंस में होता है तो रिपोर्टेड स्पीच में टेंस का बदलाव आता है. ठीक है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब सेंटेंस दानिश टोल्ड सलमान, यानी कि जब टेंस पास्ट में था, रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में था, तो उसके टेंस में बदलाव आया. विजिटेड को हमने हैड विजिटेड में चेंज कर दिया. ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमने नहीं किया. ठीक है, ओवरऑल हम ये देखते हैं कि इन दोनों ही सेंटेंस में रिपोर्ट या नहीं हुआ, लेकिन रिपोर्टिंग वर्ब के टेंस में बदलाव नहीं हुआ. ठीक है, यानी रिपोर्टिंग वर्ब जो होता है, रिपोर्टिंग वर्ब जो होता है उसके टेंस में कभी भी बदलाव नहीं आता है, इसका हमें ध्यान रखना है. जो पार्ट इन्वर्टेड कॉमास में नहीं आता है उसके टेंस को हम कभी चेंज नहीं करते हैं. नाउ जनरल रूल्स ऑफ चेंजिंग अ डायरेक्ट स्पीच इनटू इनडायरेक्ट स्पीच. सो एक्चुअली अ डायरेक्ट सेंटेंस इज चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच. सो द बेसिक चेंजेस दैट कम in an indirect speech are based on two changes. Okay, change and second is changes varies according to the different expressions or sentences. यानी कि दो तरीके के basically changes होते हैं. Common changes का meaning ये है कि starting से लेकर end तक जितने भी type के sentences हैं जिनको हमें डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है, वो रूल्स कॉमन रहते हैं सारे ही सेंटेंसेस में. ठीक है, सेकंड टाइप के जो रूल्स होते हैं, चेंजेस वेरीज अकॉर्डिंग टू द डिफरेंट एक्सप्रेशंस और सेंटेंसेस. यानी ये वो चेंजेस हैं जो कि सेंटेंस टू सेंटेंस चेंज होते हैं. ठीक है, एज वी नो दैट देयर आर 5 kind of sentences. okay, तो हर type के sentences में वो changes जो होते हैं वो बदलते जाते हैं. ठीक है, वो यानी कि new changes आते हैं. Now common changes what kind of changes often occurs that are applied to the complete indirect speech. First one, change of tense. Second, change of pronoun. And third one, change of time and place. For example, Ankit said to Nitesh, I cannot come to meet you here tomorrow. Okay, जब हमने इस डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में चेंज किया तो जो सेंटेंस कन्वर्ट हुआ वो इस तरह से हुआ, Ankit told Nitesh that he could not go to meet him there the next day. ओके, तो यहाँ पर हम जो कॉमन चेंजेस है वो हम देख सकते हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल कैन नॉट हैज़ बीन चेंज इनटू कुड नॉट. That means it is the change of a tense. Okay. Second one, I has been changed into he. Okay. You has been changed into him. These are changes of pronouns. अब ये changes किस तरह से हो रहे हैं, ये हम जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे इनडायरेक्ट स्पीच को समझेंगे वैसे वैसे हमको ये क्लियर होता जाएगा. लेकिन ये जो changes हैं हमारे, ये सारे क्या हैं, pronoun के changes हैं. ठीक है, तो हम कह सकते हैं जो सेकंड टाइप ऑफ चेंज होता है प्रोनाउन का चेंज, वो भी पूरे के पूरे डायरेक्ट इनडायरेक्ट सेंटेंस पर, यानी कि इनडायरेक्ट स्पीच पर अप्लाई होता है. देन चेंज ऑफ टाइम एंड प्लेस. हेयर वी कैन नोटिस हेयर हैज़ बीन चेंज इनटू देयर, टुमारो हैज़ बीन चेंज इनटू द नेक्स्ट डे. ओके, सो दीज आर चेंजेस ऑफ टाइम, है ना. टुमारो को हमने नेक्स्ट डे में चेंज कर दिया तो ये चेंज ऑफ टाइम हो गया.
हेयर यानी कि प्लेस, ठीक है। तो हमने प्लेस के चेंज को किस में, हेयर को देयर में चेंज कर दिया, यानी कि यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये चेंज ऑफ प्लेस है, ठीक है। ओके, तो हम इस तरह से देखते हैं कि जो कॉमन चेंजेस हैं वो पूरे के पूरे इनडायरेक्ट टेंस में कंटिन्यू रहेंगे। देन चेंजेस वेरीज अकॉर्डिंग टू द डिफरेंट एक्सप्रेशंस, चेंजेस वेरीज अकॉर्डिंग टू द डिफरेंट एक्सप्रेशंस। इसका कहने का मीनिंग ये हुआ कि जो सेकेंड टाइप ऑफ चेंज है वो टेंस के, वो सेंटेंस टू सेंटेंस चेंज होता जाएगा, ठीक है। असर्टिव चेंज में अलग चेंज होगा, इंटरोगेटिव में अलग होगा, इंपेरेटिव, एक्सक्लेमेटरी एंड देन फाइनली ऑप्टेटिव। इस तरीके से जो फाइव काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस हैं हमारे, इसमें जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे हर सेंटेंस का जो चेंज है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है। ओके, नाउ बेसिक रूल्स ऑफ चेंज। नाउ The expression sat, set to and told etc. keeps on changing with the changes of different sentences. जैसे जैसे सेंटेंस, जैसे कि मैंने अभी बताया, ठीक है, रिपोर्टेड स्पीच में तो चेंज आते ही हैं, लेकिन जो रिपोर्टिंग वर्ब में सैड और सेट टू आता है उसमें भी चेंज आता जाता है। और ये जो चेंज है ये सारे टेंस में, यानी कि सारे के सारे रिपोर्टेड स्पीच में अप्लाई होगा। और ये जो चेंज है ये सारे के सारे रिपोर्टेड स्पीच में अप्लाई होगा। अब रिपोर्टिंग वर्ब का जो सेट होता है वो किस तरह से चेंज होता है, असर्टिव, इंटरोगेटिव, इंपेरेटिव, एक्सक्लेमेटरी एंड ऑप्टेटिव में ये किस तरीके से चेंज होगा, ये हमको इस चार्ट से ध्यान में रखना है। ओके, नोट डाउन दिस चार्ट इन योर नोटबुक। ओके, कीप इट सेफ विथ यू, इट विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर यू। ओके, किस तरह से हम देख सकते हैं कि जो सेज है वो से में बदल रहा है, से सेज, सेज, से टू टेल, टेल सेज टू टेल्स। ओके, कनेक्टर्स ऑल्सो चेंज अकॉर्डिंग टू द सेंटेंसेज, सो नोट इट डाउन। ओके, ये हमें आप जब आगे सीखेंगे रिपोर्टेड स्पीच का जो आगे पार्ट सीखेंगे तो उसमें हमें काम आएगा, तो इसको अभी आप नोट करके रख लीजिए, ठीक है। So this is the introductory part of reported speech. In my next session, I will explain you how to change the tense of a reported speech while changing a sentence from direct to indirect speech. Till then, note down these rules and try to understand the basic concept of reported speech. Meet you soon with my next lesson. Till then, goodbye.